वेलकम बैक टू चैनल एवरीवन। आज अपने पास है Kawasaki Ninja 300 BS6। ये वीडियो होने वाला है इसके एग्जॉस्ट साउंड का। अगर आपको एग्जॉस्ट साउंड का मज़ा लेना है तो वीडियो को एंड तक आप देखिए। हम यहाँ पे ये थोड़ी ओपन रोड मुझे दिख रही है, यहाँ पे थोड़ा एग्जॉस्ट का साउंड इसका चेक करेंगे। अगर आपने अभी तक दूसरे इसके वीडियोज़ नहीं देखे तो भाई ऊपर ही चढ़ा देगा क्या। तो इससे पहले कि ट्रक वाला गाड़ी को नीचे दबाए हम निकल जाते हैं। एंड अगर आपको और कुछ क्वेश्चन है ये बाइक के बारे में तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पिंग कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी है बाइकर प्रकाश चौधरी, वो आपको नीचे मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक दिया है, वहाँ पे आप क्वेश्चन मुझे पूछ सकते हैं। अब करते हैं इसका एग्जॉस्ट साउंड टेस्ट स्टार्ट। आई होप आपको एग्जॉस्ट का जो साउंड है वो काफ़ी अच्छा लगा होगा। नीचे कमेंट करके बताइए आपको एग्जॉस्ट साउंड कैसा लगा। एंड अगर आपको और कुछ क्वेश्चन पूछना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके आप पूछ सकते हैं। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय, टेक केयर।